नमस्ते। मनपसंद खाना खाना किसको नहीं पसंद, और खाना समय पर मिले तो कितना मजा आता है। कैसा हो अगर वही खाना आपके फेवरेट रेस्टोरेंट के मेन्यू प्राइस में आपके घर तक आए, तो फिर बात ही क्या। अब डोरबेल डिलीवरी ऐप से आप घर बैठे ऑर्डर करें किसी भी रेस्टोरेंट से और खाना पाएं बिल्कुल सही समय पर, क्योंकि इंडिया में ट्रेन लेट हो सकती है पर डोरबेल की डिलीवरी नहीं। केम छो मजामा, कसे का भाव ऑर्डर करा के डोरबेल वार। सुनिए जी, अब डोरबेल हिंदी में भी उपलब्ध। कुछ समझ आया? जी हाँ, अब आपकी अपनी भाषा में भी ऑर्डर करने की सुविधा का लाभ उठाइए। तो अब डाउनलोड कीजिए डोरबेल डिलीवरी ऐप और अच्छे खाने की सुविधा का लाभ उठाइए।